एक गधा अपनी पीट पर नमक का बोज लिये जा रहा था बोज भारी था और वे बहुत परिशान था एक दूसरा गधा रुई का बोज लिये उसी रास्ते से जा रहा था वे भी बोज से दबा जा रहा था रास्ते में एक छोटी सी नदी मिली नमक के बोज़ वाला गधा पानी में कूद गया नमक पानी में गल कर बह गया उसका बोज हलका हो गया और वह आनंद से चलने लगा रुई के बोज़ वाले गधे ने सोचा कि मैं भी वैसा ही करूँ तो मेरा बोज भी हलका हो जाएगा ऐसा सोच कर वे भी पानी में कूद गया पानी से भीक कर रूई भारी हो गई गधा पानी से बाहर निकल ही नहीं पाया वे वहीं डूब गया सीख बिना सोचे समझे नकल करने का फल बुरा होता है